भैया जी नमस्ते। भैया जी मैंने आपसे 20-25 दिन पहले कान के बारे में पूछा था। अभी मेरे कान में अजीब अजीब सी आवाज़ आती है, चबक चबक की, अपने आप आने लगे हैं, अपने आप बंद हो जाए। तो आपने मेरे से बताया था भाई, आप 7 4 8 9 चम्मच तेल, सरसों के तेल में अजवाइन, नीम के पत्ते और लहसुन उबाल के उसके छान को रख लो और फिर कान में डालो 3 टाइम। भैया जी मैंने 20-25 दिन हो गए वो कर रही हूँ। 80% तो उस चीज़ में आराम हो चुका है, 20% रह रहा है। भाई राजीव दीक्षित जी के स्वप्न स्वस्थ, समृद्ध, स्वदेशी, स्वावलंबी, स्वाभिमानी परिवार, समाज एवं राष्ट्र के निर्माण में एक पहल। आप सब भी अपने अपने जीवन में भाई राजीव दीक्षित जी के व्याख्यानों को अवश्य सुने एवं प्रचार प्रसार करें। स्वस्थ समृद्ध परिवार के चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें, जिससे सफल एवं सरल घरेलू उपचार, परिणाम और अनुभव प्राप्त कर आप अपना विश्वास तथा ज्ञान बढ़ा सकें। अन्य आवश्यक जानकारियों हेतु डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवश्य पढ़ें। साथ ही किसी भी घरेलू चिकित्सकीय परामर्श हेतु भाई राजीव दीक्षित जी के एकलव्य रूपी शिष्य भाई गोविंद शरण प्रसाद जी, बहन मोनिका साहू, बहन ज्योति गुप्ता, होम्योपैथी चिकित्सक डॉक्टर वेद प्रकाश जी से व्यक्तिगत व्हाट्सएप संदेश पर संपर्क कर सकते हैं। वंदे मातरम। जय हिंद। जय भारत।